सर्दी खांसी कफ से बचने का बहुत ही कमाल आइडिया आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आपको लेना है विक्स। यदि विक्स नहीं है तो सरसों तेल में अजवाइन कड़काकर गरम गरम तेल से रात के समय सोते समय पैर के तलवे में मालिश करें। विक्स है तब तो बहुत अच्छा है, दोनों पैरों के तलवे पर मालिश करें, चाहे बच्चे हों चाहे बड़े हों। इसके बाद पैरों के तलवे को एल्यूमिनियम फॉइल से रैप कर लें ताकि पैरों के पंजे में गर्मी बनी रहे। एल्यूमिनियम फॉइल नहीं है तो कोई भी पुराना सॉक्स ले लें, सॉक्स को पहनकर रात भर आप सो सकते हैं। देखेंगे सुबह कफ सर्दी खांसी बिल्कुल ही गायब हो जाएगी।